अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स 92 मूव्स ट्यूटोरियल में आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों ये एक पंखा था हमारा जिसमें फ़ॉल्ट ये था कि वो बहुत ज़्यादा बैटरी पीता था और साथ में शोर भी बहुत करता था। तो हमने इसकी मोटर पहले से निकाल के रखी हुई है। आप देख सकते हैं कि इसके दोनों बुशेस जो हैं वो पूरे घिसे हुए हैं। तो व्यूअर्स ये हमने नए बुशेस जो हैं वो मार्केट से परचेज़ करके रखे हुए हैं। पहले से आप देख सकते हैं दोनों बिल्कुल न्यू हैं। अब इनको हमने कैसे पुराने बुशेस से रिप्लेस करना है ये हम आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले हमने इस मोटर के इस बैक साइड पे जो बुशेस हैं इसको हमने निकालना है। इन बुशेस को हमने निकालना है। ये दोनों बुशेस काम के नहीं है क्योंकि ये घिस के छोटे हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो हम इन दोनों को निकाल देंगे और इनकी जगह ये दोनों न्यू वाले जो है कार्बन हम लगा देंगे। आप ये मार्केट से बआसानी ख़रीद सकते हैं। आपने बस सिर्फ ये बोलना है कि भाई हमें 12 वोल्ट के पंखे के जो है बुशेस दे दो, तो वो आपको ये बुशेस दे देगा। इनके साथ ये दो जो साइड में रखे हुए हैं स्प्रिंग ये भी साथ मिलेंगे आपको। तो आपने अब क्या करना है, हम आपको दिखाते हैं कि इसको आपने लगाना कैसे है। सबसे पहले हमने इन पुराने वाले दोनों बुशेस को रिमूव करना है, मतलब हमने इसको हटाना है। तो आप या तो यहाँ से इसके कोने से काटना जो है वो आसान रहेगा, तो हम इसको यहाँ से काट देते हैं। तो ये देखें ये काट दिया है हमने। अब दूसरा वाला भी इसी तरीके से हम काट देते हैं। ये हमने काट दिया दूसरा वाला भी। अब ये फ्री हो गया है। इसकी जो वायर्स हैं हम इनको बाहर निकाल लेते हैं एक एक करके। ये थोड़ी फंसी हुई है तो हम इसको आराम से देखें ये बाहर आ गई और उसका स्प्रिंग भी हमने निकाल लिया। अब इसी तरीके से हमने दूसरे वाले जो है वायर को भी निकाल लेना है और इसका भी स्प्रिंग जो है वो हमने निकाल के साइड पे रख देना है। अब ये दोनों वायर्स जो हैं ये हमारे किसी काम की नहीं है क्योंकि कार्बन्स जो हमने न्यू लिए हैं उनके साथ पहले से ही एक वो लंबी वायर जो है मौजूद है। तो हम इस वायर को काट देंगे। अब आप चाहें तो इसको नीचे से काट दें, पर नीचे से ये नहीं कटेगी, तो हम बिल्कुल इसके कॉर्नर से इसको काट देंगे। ये हमने काट दी। इसी तरीके से दूसरी वाली वायर भी, क्योंकि ये हमारे किसी काम की नहीं है, तो हम इसे भी काट देते हैं। तो अब ये हमने बिल्कुल फ्री कर दिया है। अब ये न्यू वाले जो कार्बन्स हैं ये हमने इन पुराने वालों की जगह लगाने हैं। को हमने सीधा ही रखना है ताकि इसकी वायर ऊपर हो। अब ये जो है वायर को हमने इसके अंदर ऐसे डालना है, पर हम अभी स्प्रिंग इसमें डालना भूल गए, तो हम ये सिर्फ आपको दिखा रहे थे। तो हम सबसे पहले इसमें स्प्रिंग डालते हैं नए वाले। नए स्प्रिंग जो हैं काफ़ी बड़े हैं, तो हमें नहीं लगता कि ये इसमें फ़िट होंगे। अगर फ़िट हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं फ़िट हों तो आप पुराने वाले स्प्रिंग भी यूज़ कर सकते हो। तो ये नहीं जा रहे इसमें, देखें हमने पहले ही बोला था। तो हम क्या करेंगे कि इसमें पुराने वाले स्प्रिंग को ही यूज़ करेंगे। तो ये पुराना वाला स्प्रिंग आपने इसमें लगा देना है। अब आपने इस कार्बन को इसके अंदर फिट करना है। पहले इसी तरीके से हम दूसरा वाला कार्बन भी इसमें लगा देते हैं। इसका स्प्रिंग भी ओल्ड वाला यूज़ करेंगे हम यहाँ पर भी। तो ये ओल्ड वाला स्प्रिंग आराम से ध्यान से हमने इसके अंदर लगा देना है। आपने ये ध्यान रखना है कि वायर जो है वो आपकी स्प्रिंग के ऊपर हो, क्योंकि जब आप इसको इसके सेक्शन में डालेंगे तो ये स्प्रिंग जो है वायर जो है स्प्रिंग के ऊपर आनी चाहिए, क्योंकि ये मूव होगा। तो हम इसको गोल घुमा के इसके अंदर इसको फिट कर देते हैं ताकि ये इजीली इसमें फ्रीली ये चला जाए। तो आप देख सकते हैं कि हमने एक जो है कार्बन वो सक्सेसफुली जो है इसके सेक्शन में लगा दिया है। अब इसी तरह हम जो है दूसरा वाला जो इसका कार्बन है वो हम इस दूसरे सेक्शन में डालेंगे। अब ये देखिए दोनों स्प्रिंग दोनों जो है स्प्रिंग में सही तरीके से मूव कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये सही मूव हो रहे हैं। अच्छा, अभी इनका साइज़ जो है वो थोड़ा बड़ा है। आपने इनके जो लोहे की आपको इसका सेक्शन नज़र आ रहा है, इसके सेक्शन
इसको फुल प्रेस करके आपने सेक्शन पे कट लगा के, निशान लगा के इनको कार्बन्स को इनके साइज़ का काट लेना है। तो ये काम करने से पहले हम इस वायर को, इसकी वायर को जहाँ हमने लगाना है उतनी जो है हमने इसको काट लेनी है। दोनों तरफ से दोनों वायरों को हमने बारी बारी उसके नाप का काट लेना है। ये दूसरा वाला वायर है तो हमने इस दूसरे वाले वायर को भी नाप कर आसानी से यहाँ पहुँच जाए। मूविंग के लिए ये ध्यान रखिएगा कि ये मूव करता है, तो इतनी वायर काटनी है आपने जितनी ये इजीली मूव कर सके। अब हमने इस वायर को जहाँ से हमने काटा था वहाँ जोड़ना है। अब हमने बस सिर्फ इसकी वायर्स का कनेक्शन करना है। तो वायर का कनेक्शन करने के लिए हमने इसको टाँका देना है। तो टाँका देने के लिए आपको कोई भी शोल्डर वायर आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके नीचे जो है पोर्शन में अच्छी तरह से हम इसकी शोल्डरिंग कर देंगे ताकि ये आसानी से इस पे जुड़ जाए। तो काई की मदद से हमने इन दोनों वायरों को इसमें जोड़ दिया है, आप देख सकते हैं। अब बारी है इसको पंखे में वापस फिट करने की, जहाँ मोटर लगी होती है उसमें वापस फिट करने की। तो ये इस मोटर को हमने पहले साफ़ कर लिया हुआ है। अब ये देखें हमने इनको काट के इसके साइज़ का बना लिया है। तो आपने ये ज़रूर ध्यान से इसके जो है सेक्शन के हिसाब से इसको काटना है। जब आप काट लोगे इसको, फिर जब पीछे आप इसके बॉक्स मोटर में आप जब फिट करोगे तो ये कार्बन जो है आपने किसी भी पतली जो है एक लोहे की कोई भी आप रॉड ले सकते हो या कुछ भी लेके इसको आपने रोटर के ऊपर सेट कर देना है। जैसे हम ये देखें, आप ये रोटर पे हम सेट कर रहे हैं। जैसे ही रोटर पे ये सही तरीके से बैठ जाएगा तो ये जो पीछे वाला सेक्शन है इसका ये दब जाएगा आराम से। तो ये इसका मतलब आपने इसके कार्बन्स बिल्कुल सही तरीके से नाप के काटे हैं और ये अब देखें फिट हो गया है। अब हमारा काम जो है ये तकरीबन कंप्लीट हो गया है। यहाँ हम आपको एक बात ज़रूर बता दें कि जब हमने इस मोटर को इस सेक्शन को मोटर में से निकाला था, तो जब मोटर को हमने खोला था तो इसमें बहुत सा कार्बन जो है घिस के वो इस पूरी मोटर के अंदर जमा हुआ था। तो हमने इसको साफ़ कर लिया। हमने वो आपको इस वीडियो में नहीं दिखाया, तो आपने मोटर को भी साफ़ कर लेना है और इसको किसी भी प्लास वगैरह से इसको हम इसके बैक पे प्लास मार के इसको सही तरीके से फिक्स करके इसके जो क्लिप हैं उसको हम मोड़ देंगे दोबारा। तो अब ये पंखा आपका जो है बैटरी ज़्यादा नहीं पिएगा और इसका शोर भी बिल्कुल ख़त्म हो गया होगा। तो हम आपको ये पंखा जो है वापस इसकी जगह पे लगा के और चला के भी दिखाएंगे कि ये किस तरीके से चल रहा है। इसकी आवाज़ भी ख़त्म हो गई होगी। तो व्यूअर्स ये हमारा पंखा हमने फिट कर दिया है इसको दीवार में। अब हम इसको प्ले ऑन करके देखते हैं। देखें ये बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, अब बिल्कुल स्मूथ, कोई आवाज़ नहीं आ रही और स्पीड भी इसकी तेज़ हो गई है और बैटरी भी अब आपकी ज़्यादा नहीं पिएगा। तो ये थी व्यूअर्स आज की वीडियो 12 वाट के पंखे के हवाले से। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर कोई बात आपको समझ ना आई हो तो आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।